इनका ये हाल किसने किया? दरअसल आज जब मैं बाहर निकला तो मैंने देखा बारिश काफी ज्यादा हो रखी थी। फिर जब मैंने बजिस की कॉलोनी देखी तो वो भी काफी भीग चुकी थी और ये सारा पानी यहाँ से आता है। पर कोई बात नहीं, हम जल्दी इनके लिए एक बढ़िया सी कॉलोनी बनाएंगे। बस आप लोग सपोर्ट बनाए रखना। अभी इसकी टेंशन दिमाग में चल ही रही थी कि इतने में मैंने देखा इस मटकी में सभी बच्चे खूनो खून हुए थे और इनमें से एक बच्चा शायद मर चुका है। इन दोनों की बॉडी पे भी खून लगा है। मुझे लगता है इन्होंने ही ये सब कुछ किया है। फिर मैंने इस मटकी से एक बच्चा निकाला तो देखा उसकी कंडीशन काफी खराब थी। पता नहीं ये बच भी पाएंगे या नहीं। फिर मैंने इनमें से मरा हुआ बच्चा बाहर निकाल लिया और उस मेल को पकड़ने लगा जिसने ये सब किया है। फिर इसे पकड़कर मैंने इस केज में डाल दिया और इनको डाइट देकर मैंने इन्हें वापस से कवर कर दिया। बस आप लोग यही दुआ करना कि ये बच्चे बच